हाय फ्रेंड्स, माई सेल्फ जिग्नेश शाह। आज हम इंडस्ट्रियल सोलर वाटर हीटर के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले बता दूं कि इंडस्ट्रीज में यूज़ होता है जहाँ पे हमारा डे टू डे हमारा यूज़ ज़्यादा होता है। नॉर्मली हमारा घर के अंदर यूज़ करते हैं उसके कंपेरेटिवली। तो इसमें ज़रूरी नहीं है कि हम हमारा जो वाटर टैंक है वो हम रूफ के ऊपर ही रखें, हम नीचे भी रख सकते हैं बेस पे। और जो सोलर कलेक्टर्स होते हैं उसको हम रूफ पे रखें, नहीं तो फिर ओपन ग्राउंड में रखें जहाँ पे सोलर सफिशेंट रेज आ सकें। ओके, तो इसका सिंपल ब्लॉक डायग्राम हम आपकी स्क्रीन पे है। ये सब सोलर कलेक्टर्स होते हैं जिसके अंदर से वाटर पास होता है। वाटर हम पंप की मदद से पास करते हैं, डिफरेंट वाल्व्स यूज करते हैं कंट्रोल करने के लिए। इसके अंदर डीटी कंट्रोल यूनिट होता है। वो क्या करता है? डिफरेंशियल टेम्परेचर कंट्रोल यूनिट। पंप हमारा यहाँ से वाटर पास करेगा, सोलर कलेक्टर में से जाएगा, सन रेज की मदद से वो हीट होगा, सोलर एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा और ये ऑक्सिलरी हीटिंग मतलब स्टोरेज टैंक में जाएगा। ऑक्सिलरी हीटिंग मतलब कैसा? अगर हमें कभी मतलब थोड़ा ज़्यादा हीटिंग चाहिए है तो ऑक्सिलरी हीटिंग हम यूज़ कर सकते हैं, सच एज सुपर हीटर जो हम बॉयलर के अंदर देखते हैं। ओके, ये सेफ्टी वाले हैं। और यहाँ से हमारा हॉट वाटर ऊपर से चला जाएगा। हॉट वाटर ऊपर होता है और कोल्ड वाटर नीचे की साइड होता है। ओके, क्लियर? अभी इसके अंदर डिफरेंशियल टेम्परेचर कंट्रोल यूनिट होता है। उसका फंक्शन क्या है? कभी हमारी रिक्वायरमेंट है कि हमें पानी का टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, तो ये क्या करेगा? फ्लो को कम कर देगा, जिसके से क्या कम वाटर ज़्यादा सर्फ सोलर एनर्जी एब्जॉर्ब करे, जिसके से वो उसका टेम्परेचर बढ़े। ओके, और इन केस कभी हमें कम चाहिए होता है तो ये वाटर फ्लो को बढ़ा देता है। बेसिक है, सिंपल ही है। इस तरीके से हमारा ये यूनिट काम कर सकता है। इसे हम आउटडोर यूनिट बोलते हैं क्योंकि इसको हम आउटडोर रखते हैं ताकि यहाँ पे सोलर आ सके, सोलर रेज एब्जॉर्ब कर सके। और ये इंडोर यूनिट है। ओके, थैंक यू। और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।